बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शेफ नाजिद और आप देख रहे हैं सीक्रेट्स ऑफ बाबू फूड। अल्लाह आपकी जान, माल, दौलत, शोहरत, इज्जत और रिज्क में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। आज मैं आपके साथ जो रेमेडी शेयर करने लगा हूं वो है मसालेदार कहवा। मसालेदार कहवा नज़ला, जुकाम, खांसी और गले की खराश के लिए आजमुदा फार्मूला है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये रेमेडी आप लोगों के साथ भी शेयर की जाए ताकि आप भी इससे फ़ायदा उठा सकें। मसालेदार कहवे की रेमेडी बनाने से पहले अगर आप अभी तक सीक्रेट्स ऑफ बाबू फूड फैमिली का हिस्सा नहीं है, सीक्रेट्स ऑफ बाबू फूड फैमिली का हिस्सा बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ दिए गए बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तमाम नई रेसिपीज आप तक बआसानी पहुँचती रहें। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। 2 कप की रेसिपी के लिए इंग्रेडिएंट्स नोट फरमा लें। मसालेदार कहवा बनाने के लिए सबसे पहले 2 बड़ी काली इलायची शामिल कर देंगे, 1/4 टीस्पून ब्लैक टी यानी कि काली चाय शामिल कर देंगे, 1 दरमियाने साइज का दालचीनी का टुकड़ा शामिल कर देंगे, 5 से 6 अदद लौंग और 1/4 टीस्पून अजवाइन शामिल कर देंगे। पैन चूल्हे पर चढ़ा लेंगे। पैन के अंदर 3 कप पानी शामिल कर देंगे। फ्लेम को ऑन कर लेंगे। पानी के अंदर 2 टेबलस्पून शुगर यानी कि चीनी शामिल कर देंगे। आप शुगर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी शामिल करने के बाद सारे मसाला जात शामिल कर देंगे। सारे मसाला जात शामिल करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को स्लो करके कहवे को आपने इतना पकाना है कहवा 3 कप से कम होकर 2 कप रह जाए। ढक्कन से ढाँप देंगे। 4 मिनट बाद ढक्कन दोबारा उठा लेंगे और फेंटे की मदद से अच्छी तरह फेंट लेंगे। हल्की आंच पे तकरीबन 4 मिनट मज़ीद पकाएंगे। फ्लेम को आपने बिल्कुल स्लो रखना है। कहवे को बॉयल होते हुए 8 मिनट हो चुके हैं। अब हम फ्लेम को बंद करके कहवे को चूल्हे से उतार के स्टैनर की मदद से स्टैन करके कप के अंदर शामिल कर देंगे। एक छोटे साइज का लीमू काट कर एक हिस्सा कहवे के अंदर निचोड़ कर शामिल कर देंगे। लीमू निचोड़ने के बाद चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद कहवे को गर्मा गर्म पीने से इंशाल्लाह आपको नज़ला, जुकाम, खांसी और गले की खराश से अफाका मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। बहुत जल्द एक मज़ेदार सी नई रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।